नमस्कार दोस्तों, प्रतीक कार के यूट्यूब चैनल पे आप सभी का स्वागत है। आज का वीडियो बनने वाला है गाड़ियों के वाइपर्स जब ख़राब हो जाती है और करकराहट की आवाज़ करती है। जब हम यूज़ करते हैं तो कर करके आवाज़ करना चालू कर देती है। तो उसमें दो प्रॉब्लम आते हैं, या तो कभी कभी वाइपर्स ब्लेड की मिस्टेक रहती है और कभी कभी लिंकेज की मिस्टेक रहती है। तो हम चेक करेंगे कि वाइपर ब्लेड की मिस्टेक है या लिंकेज का मिस्टेक है। आज मेरे पास में जो गाड़ी आई हुई है वो है अल्टो, और उसका वाइपर चालू करने के बाद में उसमें करकराहट की पूरी आवाज़ आती है। तो आज उसको हम चेक करेंगे और चेक करने के बाद में देखेंगे कि उसको चेंज करना है या रिपेयर करना है। जहाँ तक 99% कोशिश करेंगे कि हम उसको रिपेयर करेंगे और रिपेयर करके देखेंगे कि प्रॉब्लम सॉल्व होती है या नहीं। तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं और मैं आपको दिखाता हूँ कि कैसे ब्लेड आवाज़ कर रही है। ये मैंने वाइपर चालू किया, इसमें बहुत सारी करकर की आवाज़ आ रही है। अगर मैं इसको पानी भी मारूं, पानी मारने के बाद भी ये आवाज़ करेगा। देखने से ऐसा लगता है जैसे कि ये ब्लेड ख़राब हो सकता है, वाइपर ब्लेड। हालांकि वाइपर ब्लेड का मिस्टेक नहीं है। मैं वाइपर बंद करता हूं और बंद करने के बाद में वाइपर को उठा देता हूं। ब्लेड मैंने दोनों उठा दिया है। दोनों उठाने के बाद में आप देख सकते हो ब्लेड वर्किंग नहीं कर रहा है, लेकिन फिर भी आवाज़ आ ही रही है, यानी कि वाइपर लिंकेज में आवाज़ है। तो अभी हम इसका लिंकेज खोलेंगे और खोलने के बाद में रिपेयर करेंगे। तो चलिए काम शुरू करते हैं। जैसा कि आप देख सकते हो लिंकेज के अंदर हमारे ये आवाज़ है, और इसके लिए दो ऑप्शन है। या तो मुझे कंप्लीट लिंकेज चेंज करना पड़ेगा और नहीं तो इसको खोल करके रिपेयर करना पड़ेगा। तो हम इसको ओपन करेंगे और ओपन करने के बाद में रिपेयर करेंगे। देख सकते हो ये एकदम अभी इजी घूम रहा है, इसमें कोई आवाज़ नहीं है। इसको अगर हम घुमाएं तो ये फ्री वर्क कर रहा है। लेकिन अगर राइट साइड का मैं लिंकेज का बात करूं तो पकड़ जरा है, इसको भी पकड़। यहाँ पर अभी ये जाम है, ये घूम नहीं रहा है। इसको मैं कितना भी घुमाने की कोशिश करूं ये घूम नहीं रहा है। मोटर पे ज़बरदस्ती घूमता है, लेकिन हाथ से बिल्कुल भी फ्री नहीं घूम रहा। घुमाने पे आवाज़ कर रहा है, देख सकते हो आप। तो हमें इसे ही ओपन करके इसको ग्रीसिंग करना पड़ेगा, देख सकते हो आप।
इसके सॉफ्ट में पूरा जंग पकड़ा हुआ है। ये बारिश का पानी इसमें जाता है कंटिन्यू, अगर बारिश हो तो धीरे धीरे सॉफ्ट जंग लगना चालू होता है और जंग लग करके प्लास्टिक के अंदर में ये जाम हो जाता है। आप देख सकते हो प्लास्टिक के अंदर में पूरा पकड़ा हुआ है। तो अभी इसको हम सर्विस करेंगे, सर्विस करके फ्री करने के बाद में फिर से फिटिंग करेंगे। WD-40 मार ली तो पेपर में लगेगा वो। लगने देना, निकलेगा नहीं। जैसा कि आप देख सकते हो जितने भी रस्ट थे इस सॉफ्ट के मैंने अभी क्लीन कर लिए हैं। तो इसके बाद में चलिए देखते हैं फिटिंग करें। रिंग डाल दो, ज़्यादा ग्रीस मत लगा, एक्स्ट्रा ग्रीस निकाल दो। लगा लगा लगा। अभी हमने दोनों ही सॉफ्ट और उसके माउंट को क्लीन करके और उसके बाद में फिटिंग कर दिया, और फिटिंग के बाद में दोनों काफ़ी स्मूथ हो चुका है। अभी इसमें कोई आवाज़ नहीं है और एकदम नए के जैसा वर्किंग कर रहा है। तो चलिए अभी इसको हम करेंगे कार के अंदर इंस्टॉल। कि आप देख सकते हो काफ़ी स्मूथ चल रहा है गाड़ी का भी वाइपर्स, और इसमें कोई भी आवाज़ नहीं है। अभी हमारे गाड़ी का काम हो गया है कंप्लीट और इस गाड़ी का वाइपर हो गया काफ़ी स्मूथ। तो इसी के साथ में वीडियो ख़त्म करते हैं। थैंक यू।